Dear students, today we are going to start chapter number 2 of class 5th, computer software. As we all know that computer is made up of two parts, softwares and hardwares. As you know that software are the non-tangible part of computer, it means you cannot touch or feel. And hardwares are the tangible part of computer. Software is the brain of computer and hardware is the body of a computer. It means why we call it brain? Because whatever the operation you want to perform, this operation is only performed by the software. The softwares are written to perform operations and hardware is a body. Why? Because through the hardware, we give instruction inside the computer. Simply put, a software is that part of computer that you cannot touch or feel. As I told you that these are the intangible part of computer, whereas hardware is the part of computer that you can touch or feel. These are the tangible part of computer. अब software को थोड़ा detail में समझते हैं. Software is a program that run a computer. A program is a set of instructions. देखिए, आपने लोगो पढ़ी थी क्लास फोर्थ में और आप बेसिक पढ़ेंगे क्लास फिफ्थ में या स्क्रैच पढ़ेंगे. तो इफ़ यू वांट टू परफॉर्म एनी ऑपरेशन इन लोगो, देन यू हैव टू राइट सम स्टेटमेंट. आप लिखते थे FD40, तो आपका जो टर्टल था वो 40 स्टेप आगे जाता था. RT90, तो राइट टर्न कर लेता था 90 डिग्री. तो दीज आर द इंस्ट्रक्शन which you have given to your computer and the software that is called logo will perform according to it. तो programs instructions के set होते हैं और जो software है वो set of होता है programs. ऐसे कई सारे program plus होके क्या बनाते हैं, software बनाते हैं. तो software is nothing but a set of programs that is designed to perform some specific task. I hope you will understand it. Now we have to know the categories of softwares. So softwares, we can categorize the software in two parts, system software and application software. Now let us see this diagram. Softwares are categorized in two parts, system software and application software. And applications further divided into three parts, operating system, language processor, utility software. Application software mainly divided into two parts mainly, that is general purpose software or specific purpose software. But here it will categorize your software like presentation software, graphic software, DPS, desktop publication software, multimedia software. Mainly it is categorized in two parts, general purpose and special purpose. Now we will see what is operating system and other softwares. Now let us discuss about system software. As we told you that there are two types of software, application software and system software. The system softwares are responsible to manage all the internal activities of a computer. It means a computer performs various operations and each and every operation is under system software. So system software provides a space for the other software to run upon and it is also manage all the activity inside the computer. So we have discussed about there are three types of system softwares: operating system, language processor and utility softwares. Now one by one we will discuss about all these softwares. The first is operating system. Operating system is nothing but a software which interact as a communicator or as a mediator between the hardware and the softwares. It means suppose if you want to provide any instruction from your hardware device to your application software, then
you need an operating system in between them, because operating systems takes the instructions from the user and send it to the hardware, and take the instructions from the hardware and send it to the user. Then we can easily say that the operating system is a mediator program or a mediator software between user and a hardware. And operating systems is also responsible for the execution of other programs, as operating system is act as a soul in a body. जैसे आत्मा शरीर में होती है, वैसे ही कंप्यूटर की जो सोल है वो कौन है? ऑपरेटिंग सिस्टम. तो वी कैन अंडरस्टैंड ऑपरेटिंग सिस्टम थ्रू दिस पिक्चर. नाउ ऑपरेटिंग सिस्टम इज अ सॉफ्टवेयर विच मेक्स अ कंप्यूटर टू एक्चुअली वर्क. इट इज़ अ सॉफ्टवेयर दैट अनेबल ऑल द प्रोग्राम वी यूज. बेटा दूसरे प्रोग्रामों के लिए प्लेटफॉर्म बनता है ये, जिस पर दूसरे आपके सॉफ्टवेयर रन होते हैं. द OS organize एंड कंट्रोल द हार्डवेयर. OS act एज एन इंटरफेस बिटवीन एप्लीकेशन प्रोग्राम एंड द मशीन हार्डवेयर. एग्जाम्पल विंडोज, लाइनक्स, यूनिक्स एंड मैक OS एटसेट्रा. नाउ द सेकेंड सिस्टम सॉफ्टवेयर इज लैंग्वेज प्रोसेसर. बेटा एज यू नो दैट लोगो, बेसिक और स्क्रैच ऑल आर हाई लेवल लैंग्वेज, एंड दिस इज अ एज या दिस इज अ ईरा ऑफ हाई लेवल लैंग्वेज. बट कंप्यूटर डज नॉट अंडरस्टैंड वॉट यू हैव रिटन इन इंग्लिश. इट मीन्स FD40 या RT40. तो कंप्यूटर डज नॉट अंडरस्टैंड इट. सो वी नीड अ प्रोग्राम विच ट्रांसलेट दिस इंग्लिश कोड इन टू द मशीन अंडरस्टैंडेबल फॉर्म, मतलब 0 and 1, एंड द मशीन इंस्ट्रक्शन कोड बैक टू द हाई लेवल लैंग्वेज. तो द प्रोग्राम विच आर यूज फॉर द कन्वर्जन ऑफ लैंग्वेजेस इन टू मशीन लेवल एंड मशीन टू हाई लेवल लैंग्वेज, दीज प्रोग्राम्स आर कॉल्ड लैंग्वेज प्रोसेसर. देन देर आर टू टाइप्स ऑफ लैंग्वेज प्रोग्राम. फर्स्ट इज कंपाइलर एंड सेकेंड इज इंटरप्रेटर. तो वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट कंपाइलर एंड इंटरप्रेटर. तो लेट वी सी. फर्स्ट वी विल टॉक अबाउट कंपाइलर. अ कंपाइलर इज अ प्रोग्राम दैट रीड्स अ प्रोग्राम इन वन लैंग्वेज, दैट इज सोर्स कोड. जिस प्रोग्राम को रीड करता है उसे हम सोर्स कोड बोलते हैं. एंड ट्रांसलेट इन टू अ इक्विवेलेंट प्रोग्राम इन अनदर लैंग्वेज, और दूसरे प्रोग्राम में उसे चेंज कर देता है, जिसे हम ऑब्जेक्ट कोड बोलते हैं. है ना, जैसे सी लैंग्वेज है, पास्कल है, फोर्ट्रन है, C++ है, एडा है, ये सब इसे किस में चेंज कर देता है? मशीन लेवल में. और ये याद रखिए, एट वंस चेंज करता है पूरे के पूरे कोड को. बल्कि इंटरप्रेटर क्या करता है? इंटरप्रेटर इज एन कंप्यूटर प्रोग्राम दैट ट्रांसलेट एंड एग्जीक्यूट इंस्ट्रक्शन रिटेन इन अ कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लाइन बाय लाइन. ये भी सेम बिल्कुल कंपाइलर जैसा ही वर्क करता है. बस इन द डिफरेंस बिटवीन कंपाइलर एंड इंटरप्रेटर दैट इंटरप्रेटर लाइन बाय लाइन करता है, और पूरे की पूरे सोर्स कोड को एक बार में ही ऑब्जेक्ट कोड में चेंज कर देता है कौन? कंपाइलर. जबकि इंटरप्रेटर कैसे करता है? लाइन बाय लाइन. दोनों की डेफिनेशन बिल्कुल सेम है. लेट अस टॉक अबाउट द थर्ड पार्ट ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर. बेटा दीज सॉफ्टवेयर आर ऑल्सो कॉल्ड हाउस कीपिंग सॉफ्टवेयर, बिकॉज दीज सॉफ्टवेयर आर यूज to manage or configure your computer. It means जैसे आपके softwares हैं, backup software है, antivirus softwares है, file compression software है, मतलब जो file के size को reduce करते हैं. तो ऐसे जो softwares हैं वो आपके utility software कहलाते हैं. देखिए utility software में जैसे सबसे पहला software आता है antivirus software. तो this is a software which is used to detect virus from your system. हाँ, तो आपके वायरस को डिटेक्ट करने के लिए वो लोग एंटीवायरस सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, जैसे क्विक हील हो गया. हाँ, इसके अलावा AVG हो गया. तो बहुत सारे एंटीवायरस आते हैं, कैस्प्रे हो गया. नाउ बैकअप सॉफ्टवेयर्स. बेटा बैकअप सॉफ्टवेयर जैसे देखिए, अगर आप कोई वर्क कर रहे हैं अपने मोबाइल में या कंप्यूटर में, एंड सपोज फॉर फ्यूचर पर्पस अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरा डेटा अगर लॉस्ट हो जाए तो मैं अपने डेटा की दोबारा रिकवरी कर पाऊँ, तो हम उनका क्या ले लेते हैं? बैकअप ले लेते हैं. इन केस स्टोर डेटा इन अ कंप्यूटर सफर्स लॉस और डैमेज, मतलब आपका डेटा जो है वो लॉस भी हो सकता है और डैमेज भी हो सकता है, तो इसके लिए हम डेटा रिकवरी यूज़ करते हैं.
इसके लिए आप लोग सीडी, पेन ड्राइव या एक्सटर्नल हार्ड डिस्क का यूज़ करते हैं और अपने डेटा की एक कॉपी इनमें भी होल्ड करा लेते हैं। इफ़ योर डेटा इज लॉस और डैमेज्ड देन यू विल रिकवर योर डेटा फ्रॉम दीज हार्डवेयर डिवाइसेस। तो आई होप यू विल अंडरस्टैंड इट। नाउ कंप्रेशन की बात करते हैं। कंप्रेशन क्या होता है? सपोज इफ यू हैव अ फाइल विच हैव अ ह्यूज साइज, इट मीन्स सपोज इफ यू हैव अ वीडियो फाइल जिसका साइज है GBs में एंड यू वॉन्ट टू स्टोर इट इन अ स्मॉल एरिया, इट मीन्स स्मॉल स्टोरेज स्पेस, अगर उसे छोटे स्टोरेज स्पेस में आप उसे रखना चाहते हैं तो फिर आपको अपनी फाइल को क्या करना पड़ेगा, कंप्रेस करना पड़ेगा। इसका मतलब उसका साइज़ आपको रिड्यूस करना पड़ेगा। और ये जो सॉफ्टवेयर होते हैं जो फाइल कंप्रेशन में आपके लिए यूज़फुल होते हैं, ये सॉफ्टवेयर भी आपके यूटिलिटी सॉफ्टवेयर्स में आते हैं, जैसे विनजिप हो गया, है ना, सेवन जिप हो गया, विनार्क हो गया, विनरार हो गया। तो दीज आर द सॉफ्टवेयर, विनरार, दीज आर द सॉफ्टवेयर विच इज़ यूज फॉर द कंप्रेशन ऑफ अ फाइल। तो ये फाइल के साइज को रिड्यूस कर देते हैं। इन नेक्स्ट सेक्शन वी विल डिस्कस अबाउट एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। नाउ बेटा वी विल टॉक अबाउट एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आर द सेट्स ऑफ प्रोग्राम दैट आर डेवलप्ड टू कैरी आउट स्पेसिफिक टास्क फॉर द यूजर। सपोज इफ यूज़र वॉन्ट टू, अब आप ही यूज़र हैं, अब अगर मान लो आप पेंट करना चाहते हैं, कुछ ड्राइंग करना चाहते हैं, देन अ स्पेसिफिक टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर यू रिक्वायर्ड, इट मीन्स MS पेंट में आप कर सकते हैं, टक्स पेंट में कर सकते हैं, आप जाकर ड्राइंग क्रिएट कर सकते हैं। सपोज इफ़ यू वॉन्ट टू राइट अ लेटर, तो इफ़ यू वॉन्ट टू राइट अ लेटर देन यू हैव टू गो फॉर वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर, जहाँ पे आप टेक्स्ट लिख सकते हैं। एंड इफ़ यू वॉन्ट टू परफॉर्म सम कैलकुलेशंस देन यू गो फॉर द स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर। एंड इफ़ यू वॉन्ट टू स्टोर a huge amount of data in the forms of rows and columns in the form of table, then you go for the DBMS, database management system. And if you want to create a presentation, then you have to go for the presentation softwares. So it means there are different kind of application software which are meet with the requirement of a user, it means for the specific purpose. जैसे कोई calculation करनी है, कोई writing करनी है, तो हर एक purpose के लिए software क्रिएट किए गए हैं। तो लेट अस डिस्कस अबाउट दीज सॉफ्टवेयर। देखिए आपके चैप्टर में आपको यही समझाया गया, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, स्प्रेडशीट है, इसके अलावा आपका प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर है, लाइक दैट प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर, डेस्कटॉप पब्लिशिंग है। तो ना वन बाय वन वी विल डिस्कस अबाउट इट, अबाउट दीज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स। देखिए वर्ड प्रोसेसिंग इज अ टूल दैट हेल्प्स यूजर इन क्रिएटिंग, एडिटिंग, प्रिंटिंग डॉक्यूमेंट। वर्ड प्रोसेसर विल नॉर्मली हैव फॉलोइंग कैपेबिलिटीज बिल्ट इन देम। देखिए आप जितना भी राइटिंग पर्पस का काम करते हैं तो राइटिंग आप कर सकते हैं वर्ड प्रोसेसर में, या आपके लिए स्पेलिंग चेक, स्टैंडर्ड लेआउट और सेविंग प्रोसेस, एडिटिंग प्रोसेस, टेक्स्ट को मोटा पतला, बोल्ड इटैलिक, आप एवरीथिंग यू कैन डन इन अ वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर। इसके लिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है वो आपका एग्जांपल है। अब हम बात करेंगे स्प्रेडशीट की। द स्प्रेडशीट पैकेज आर डिजाइन टू यूज नंबर्स एंड फार्मूलाज टू डू कैलकुलेशन विद ईजी। अगर आपको कोई नंबर कैलकुलेशन करनी है, कोई फार्मूला अप्लाई करना है, मल्टीप्लिकेशन, सम और कोई भी अदर थिंग, टेबल्स और रोज की फॉर्म में अगर कोई कैलकुलेशन करनी है तो आप स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर सेलेक्ट करेंगे। ये बजट, पेरोल सिस्टम, ग्रेड कैलकुलेशन, आपकी मार्कशीट बना सकता है ना। द मोस्ट कॉमनली यूज स्प्रेडशीट कौन है इस समय? हमारा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। ठीक है, तो एक्सेल हमारा स्प्रेडशीट है। अब हम बात करेंगे प्रेजेंटेशन के बारे में। सपोज इफ यू वॉन्ट टू क्रिएट अ प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन होता है कि ग्राफिक्स और ऑडियो के थ्रू इतनी अच्छी हम प्रेजेंटेशन बनाएं ताकि ऑडियंस हमारी प्रेजेंटेशन को ठीक से सुने, जैसे एडवर्टाइजमेंट बनते हैं। तो ग्राफिक सॉफ्टवेयर क्या होते हैं? द प्रेजेंटेशन प्रोग्राम दैट कैन गिव प्रेजेंटेशन एंड यूजिंग ओवरहेड ईजियर। तो आप की प्रेजेंटेशन को लुक गुड बनाने के लिए हम लोग प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं, और इसके लिए पावर पॉइंट जो है वो आपका बेस्ट एग्जांपल है। अब हम बात करेंगे DBMS, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की। DBMS इज अ सॉफ्टवेयर टूल दैट अलाउ मल्टीपल यूजर टू स्टोर, एक्सेस एंड प्रोसेस डेटा इन यूजफुल इंफॉर्मेशन। बेटा आपके बैंक में जो डेटा आपका अकाउंट है, घर में जो अकाउंट है, वो सब मैनेज रहते हैं, वो इंफॉर्मेशन कहाँ स्टोर रहती है? वो सब इंफॉर्मेशन स्टोर रहती है टेबल्स की फॉर्म में, जिसे हम बोलते हैं डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। ठीक, और डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम जो है
Database programs are designed for these types of application, member list, student list, grid. बेटा कोई भी आपको listing करनी हो, बहुत एक huge amount of data आपको store कराना हो, और columns और rows की form, मतलब tables की form में, तो आप database management system software use करते हो, ठीक है? और आपका जो best database management software है, वो है Microsoft Access है, इसके अलावा Oracle है, Oracle भी आप डेटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर। अब बेटा लेट अस सी द बुक एक्सरसाइज। देखिए फिल इन द ब्लैंक्स देखते हैं। पहले डेटा रिकवरी इज अचीव्ड बाय बैकअप सॉफ्टवेयर्स, बैकअप सॉफ्टवेयर के थ्रू हो जाती है डेटा रिकवरी। कंप्रेशन डिस्क क्लीनर इज अ एग्जांपल ऑफ यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, हमने पढ़े थे, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में आते हैं। उसके अलावा इज यूज फॉर एडिंग, क्रिएटिंग, अल्टरिंग, डिलीटिंग, सेविंग एंड इम्पोर्टिंग ग्राफिक्स। तो कौन सा सॉफ्टवेयर होता है ऐसा हमारा? ये हमारा होता है ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर्स, ठीक है, जो ग्राफिक्स को करता है, एडिट करता है। ट्रांसलेट्स प्रोग्रामिंग लैंग्वेज टू मशीन लेवल लैंग्वेज, लैंग्वेज प्रोसेसर करते हैं, कंपाइलर और इंटरप्रेटर। इज अ प्रोग्राम दैट रिप्रेजेंट एंड एनालिसिस डेटा इन अ टेबुलर फॉर्म। तो ये कौन सा करता है? स्प्रेड शीट करता है। नाउ लेट्स सी द ट्रू फॉल्स। हार्डवेयर इज द प्रोग्राम दैट रन्स कंप्यूटर। तो सबसे पहली बात तो हार्डवेयर प्रोग्राम हो ही नहीं सकते। प्रोग्राम इज अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, बिल्कुल सही बात है। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर इज मेड अप ऑफ स्पेसिफिक यूज, तो बिल्कुल सही बात है कि स्पेसिफिक यूज के लिए ही यूटिलिटी सॉफ्टवेयर बनाए जाते हैं। यू कैन यूज वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर टू ब्यूटीफाई योर टेक्स्ट, तो ये भी ट्रू है क्योंकि वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर यूज किए जाते हैं टेक्स्ट को ब्यूटीफाई करने के लिए। कोरल फोटो पेंट इज अ मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर, तो ये भी आपका क्या हो गया? ट्रू हो गया। नाउ वी विल सी द बुक एक्सरसाइज। नाउ वी विल सी सम क्वेश्चन आंसर्स ऑफ योर चैप्टर 2। तो व्हाट इज अ कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, हाउ मेनी टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर्स आर देयर। देखिए कंप्यूटर सॉफ्टवेयर आर द सेट ऑफ प्रोग्राम डिजाइन टू परफॉर्म स्पेसिफिक टास्क एज वी हैव डिस्कस्ड इन आवर एक्सप्लेनेशन, एंड देर आर 3 टाइप्स, एप्लीकेशन, सिस्टम एंड यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। आफ्टर दैट व्हाट आर द इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ एन ऑपरेटिंग सिस्टम। देखिए इनपुट आउटपुट मैनेजमेंट हो गया, प्रोसेस मैनेजमेंट, मेमोरी मैनेजमेंट, फाइल, इट मीन्स ऑल टाइप ऑफ मैनेजमेंट जो होते हैं वो परफॉर्म किए जाते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू। नाउ व्हाट इज अ डेटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर, तो अ डेटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर इज यूज टू मैनेज, मैनिपुलेट एंड रिट्राइव डेटा फ्रॉम द डेटाबेस, और इसके एग्जाम्पल है MySQL और Oracle। वट इज़ अ यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर मैंने बताया था हाउस कीपिंग के लिए होते हैं, जैसे डिस्क डीफ्रेगमेंटेशन, डिस्क क्लीनर। और डिस्क क्लीनर क्या होता है? दिस यूटिलिटी सॉफ्टवेयर हेल्प अस टू डिसाइड वॉट टू डिलीट वैन डिस्क इज़ फुल। तो जब आपकी डिस्क फुल हो जाती है तो आपको सिलेक्शन करने में हेल्प देता है कि क्या चीज़ डिलीट करनी चाहिए क्या नहीं। और हमारा पांचवा क्वेश्चन है डिफरेंशिएट बिटवीन कंपाइलर, असेंबलर एंड इंटरप्रेटर। आई हैव टोल्ड यू दैट कंपाइलर एंड इंटरप्रेटर आर द सिस्टम सॉफ्टवेयर, बोथ आर यूज्ड टू कन्वर्ट हाई लेवल लैंग्वेज इनटू मशीन लेवल लैंग्वेज। बस कंपाइलर क्या करता है, पूरे के पूरे कोड को एडवांस कर देता है, और जो इंटरप्रेटर है वो क्या करता है, लाइन बाय लाइन करता है। असेंबलर क्या करता है बेटा, असेंबलर जो होता है वो असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में काम कर मतलब कन्वर्ट करता है। स्टेट डिफरेंट टाइप्स ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, तो हमने पढ़े MS Word पढ़ा, स्प्रेडशीट पढ़ा, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पढ़ा, और प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर। तो आई होप यू विल अंडरस्टैंड दिस चैप्टर एंड क्वेश्चन आंसर। नाउ वी विल मीट इन आवर नेक्स्ट वीडियो, टिल देन स्टे सेफ, स्टे एट होम, थैंक यू।